सबु छोट पक्षी माने से दिन फुटबॉल खेलुथले। छोट सुआ चिंटू बॉल को गोटे किक मारला, बॉल जाई सीधा काऊ घर भीतर पड़िला। चिंटू ते कौन खलु रानु आंटी केते जो रागी है तू कौन जानिनु, बॉल जमा देबे नी चाकू तो कल छा तो मामा को कहबो बॉल फेरे देबे। नहीं नहीं तू मत्ते जमा गोना, मामा ते सब रे बेसी रागंती देखिबु से मते जे निश्चय मारिबे आ तत्ते भी मारिबे। सबु छोट पक्षी माने एका संगरे मिसी रानु काऊ घर को गले। रानु काऊ रागरे पूरा नाली पड़ी जैथला। रानु आंटी हम बॉल आई छी तम घर को, मामा खाली थारे ए थारो कटा एमन को बॉल दे दियो, मु मा संग मन को कह देबी हम जे सेड दूर रे खेलेबू। कौन हैला बॉल फेरे देबी, काली बॉल मो झरकर काच भांगी देथला आ आज मो पर रे बाजिला, बॉल मो जम्मा देबिनी। जग्गु सुनु चुपचाप घर भीतर को जा, किछे दरकार नै एमन को विषय रे सफाई देबा को। मामा ए थारो गटा से मन मो समस्त संग, मामा प्लीज ए थारे मामा। तापरे रागरे रानु काउ जगु को गोटे थापट लगेला। ए सबु देखी डुगु चिंटू छोटू अलुलु सब डर के सेठर चली गले। मामा तम जानि छ रानु आंटे जम्मा भला नु है, से मो बॉल देलेनी जगु को भी माइले। लुलु ताहेले तमे ताका घर पाखरे काई जे खेलु छ? मामा बड़ा पक्षी माने छोट पक्षी मानकर किछे करते भी बुझी परिबेनी, जति घर ठर दूर को जाय खेलल ताहेले कहबे घर ठर दूर को काहे जाउ छ, जति घर पाखरे खेलल ताहेले बॉल देबेनी, ताहेले आमे जीव तो कुआड़े समस्त जीव। लुलु रे एक कथा सुनी टिक्की चढ़े बहु जोर हसीबा को लागिला। तमे छोट पक्षी माने मिसी तम मानकर गोटे अलगा दुनिया बनाई दियो, जो दुनिया रे बड़ माने जाई परिबेनी। माँ चढ़ेर कथा सुनी लुलु कहिला हाँ मामा तम पूरा ठीक कथा कहिला, आमे छोट पक्षी माने दिन रात सेठ खाली खेल देबो। अच्छा खाली खेलिबो ना, भोक लागिले कौन करिबो? भोक लागिले कौन करिबो एक कथा तो मामा मुझे हम भाभी नी, हाँ गोटे काम करिबो बड़ा मान कर जंगल को पुणी पाली आसिबो। एमिते किछि दिन बीती गला। गोटे दिन रानु काउ उड़ी उड़ी खाद्य खोजिबा को जाउथिबा समय रे बाटर देखिला तळे बहुत दाना पड़ीछि। अरे बाबा बाबा आज तो मो दिन पूरा बनि गला, घर पाखरे एते सबु दाना, रानु तोर पूरा आज बल्ले बल्ले। तापरे रानु काउ उड़ी जाई से दाना खाइबा को लागिला, हठात उपर गोटे जाल पड़िला, रानु काउ से जाल भीतर बंदी हे गला। से बहुत फड़फड़ हेला किंतु से जाल खोली से जाई परलानी। सेई पटे जगु काउ आसिला, ता मां को बंदी होबार देखी से ता मां पाख को आसिला। हाय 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 जगु तू एठे काहे आसिलु, दूरे जा दूरे जा, मु तो जाल रे भी फसी सरलेनी, तू भी जाल रे फसी जिबु काले, जा पळा एठु। मामा तम मते काई पटे दोचो, तम व्यस्त होनी मु तमु के जाल तळ बाहर करछी। तापर जगु काउ जाल उठेबा को चेष्टा कला, हेले से जाल उठे परलानी। जगु तो पारी बनु पुओ शिकारी करे पळी आसिबो, मु तो मरिबी तू भी मरिबु, जा पळा एठु पुओ जा। तापर जगु काउ सेठरो चली गला। रानु काउ ता पुओ जाउथिबार देखि बहुत जोरे कांदुथिला। हाय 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 आज मो दिनटा केमिति थिला के जानी, आज मो जीवन रो शेष दिन थिला बले मते जणा नथिला, ए शिकारी आज मोर कोन करिबो के जानी, मो हाड़ रे सूप तयारी करिबो ना आज काउरा पकोड़ा करिबो। हेले जगु ता मां को बंचेवा पई ता निजर साहस जमा भी हरै नथिला। जगु काउ उड़ी उड़ी लुलु पाख को गला आ लुलु को सब कथा जणैला। लुलु कौन करिबा कहो, जदी शिकारी चली आसिला ताहले मामा को नै जिवो। चगु तू आ चमा डेरी करना, सब संग मन को डाकी के एकठे करबा चले, तू जा डुगु को डाके मु जाय के चिंटू को आ छोटू को डाकी आनु छी, हमें सब संग माने मिसे तो मामा को जे पंचाई दबा चले। छोटो मिठू सुआ माने चिंटू गच्छ कोरड़ भीतर रहु थाए। जगु आ लुलु चिंटू को डाकीबा पई से गच्छ कोरड़ पाख को गले। चिंटू चिंटू तू गच्छ भीतर अछू आइलो पदे कहिलो, जगु लुलु तमे दे जाना मते काई लागु छ, जगु बॉल पे तो मामा बखर अछे तो हमें तो बॉल देलेनी, हमें खेलिया पुनी कोथरे। चिंटू तू आ को अपना जल्दी चले, मो मामा से बड़े जाल रे पसी जाई चंदी, चले मामा को बंचिया को पड़ीबा, हमें माने ही बंचेबा, तू चल जल्दी।
जगु काऊ ता सांग मानकु नै उड़िला एबे पर्यंत शिकारी आसिनथला। सबु छोट पक्षी माने मिसी जाल को टेकी आनिले। बहुत मुश्किल ले जाल टेकी आनी जंगल रे थिबा बड़ गछ ऊपर को आसीगले। शिकारी सेटी मुंडरे हाथ दे ए सबु को देखुथला। हाय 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 कौन हैला ए छोट सिपाही माने मो जाल भी नहीं गले। तापरे रानू काऊ जाल बाहर को आसिला। मोर विश्वास भी होनी जगु ए सब तो करिचु। मामा मु एकडिया नुह ए सब मो सांग माने मिसि के आमे माने करिचु। पिला माने तमे माने बहुत भलो हेले मु तमे मानु को केते थोर गाली देछि तमे बॉल बे छड़े रखिछि केते पार्टी करिछि। तानो आंटी ताहले एबे हम फुटबॉल हम फेरे जाबो तो आओ आंटी एथरो तम घर बखरे हम खेलबो तो। ए सब सुनी रानुका हसिला आउ हसी हसी कहिला। छोटा छुआ माने मनरु भारे सचट हेई थांती आज थारु मु भी तम संगे खेलिबी मु भी तम संग। तापर छोट पक्षी माने बहुत खुशी हे नाचिबाकु लागिले। सांग माने आमर ए स्टोरी का आपण मानको केमिति लागिला प्लीज कमेंट माध्यम रे जणैबे। आम चैनल को सब्सक्राइब करिबे वीडियो को लाइक करिबे आउ बहुत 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 शेयर करिबे। जगु छोटू चंपा और लुलु एही चारि जण बहुत भलो सांग थिले। से माने सांग होई स्कूल जाउ थिले आउ सांग होई मध्य जंगल रे खेलु थिले। सेई दिन जंगल रे बहुत भलो पाग देथिला। चारि जण सांग मिसि स्कूल जाउ थिले हेले जगु तार सबु सांग मानकु गोटे जगह रे अटकीबा पई कहिला। सांग माने देखिला आज केते बढ़िया पाग देछि आमे आज स्कूल छुट्टी कर देले कोन जानी स्कूल छुट्टी कर दे आमे माने खेलनते। हां हां सब बेले पाठ पढ़े पढ़े पर विरक्त हो गेलेनी। चलो चलो आज खेलिबा जगुरो आईडिया किछि भी मंदनु हे मा। तापर चंपा मध्य सेमानक हरे हम मिसैला। हेले मते लागोनी ये गोटे भलो आईडिया आमे माने घरे कहि के आसे के आमे स्कूल जाउ छे बोली हेले रास्ता रे रहि के जदी आमे खेलिबा ताहले ये तो घर लोक से ते चीटिंग होबो जदी मम्मा जाने दियंती ताले बहुत माड़ पड़िबो। लुलु मते लागछि तू तो मामा को तो भारी डरुछु हेले ताको केबे भी जाना पड़िबनी। हाँ छाड़ चला समस्त गोटे गोटे काम करिबा स्कूल छुट्टी पे एप्लीकेशन लिखि दबा आ स्कूल ले नै दे आसीबा तापर त हम को गाली पड़िबनी। तापर सब छोट पखी जगुरो कथा को मानि नेले आ स्कूल छुट्टी पे एप्लीकेशन लिखिले आ स्कूल ले नै डिपॉजिट करि आसीले। सब छोट पखी माने गोटे बड़ा पड़िया को गले आ सेइटी बसे फुटबॉल खेलबा आरंभ कर देले। छोट पक्षी माने एबे ही खेलबा आरंभ करचंती हटात आकाश रे कोला कोला बादल छाई गला आ जोर वर्षा हबा आरंभ होई गला। अरे बापा आज तो वर्षा रे फुटबॉल खेलबार मजा आसी जीव। तापर सब छोट पक्षी माने भारी खुशी थिले कारण समस्त को वर्षा बहुत भलो लागुथला। सेई पाखरे पारा भाई कर गोटे होटल थिला आ से होटल ल झरका गुडी को काचर तैयारी हेथला। जगु फुटबॉल को गोटे जोर से किक देला आउ फुटबॉल जाए झरकार बाजिला आउ पारा भाई को झरकार काच भांगी गला। अरे अरे सांग माने चलो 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 पळई बैठू जदी पारा अंकल को छोणा पड़ गला ताहले भारी असुविधा हे जीवो। तापरे जगु चंपा आउ छोटू जोर जोर से उड़ी के चली गले। सांग माने इतने कोन करछ रहि जाओ हमें पारा अंकल कर बहुत बड़ा क्षति कर दीजे तांको क्षति पूर्ण न करले हमको भारी पाप लागिबो ए सब भल कथा न हे। अन्य छोट पक्षी माने लुलु रो कथा केही भी सुनिलेनी समस्त सेठो उड़ी के चली आसीले। सेही जगह रे एकडिया लुलु ही रह जायतिला। केते बड़ा भूल कर देली इमान को सहित एठो को आसीकी मु मामा को बहुत बड़ा धोखा देछि स्कूल जीवा बहाना रे एठे छुट्टी करे खेलथले हेले मु पारा अंकल को धोखा दे परिबिनी मु जाऊ छी तांको क्षेत्र पूर्ण करबा को हबो। लुलु एमिति भाबी पारा रा होटल को गला। पारा होटल लो काउंटर रे बसीथिला। पारा अंकल आपन को मते किछि कहि परथिला। हां हां छोटो पखी कुहो कोन कहिबार अछि आउ एते जोर वर्षा रे तमे इठी कोन करछो। पारा अंकल मु मो संग मानक सहित से पडिया रे फुटबॉल खेलथिली
आउ फुटबॉल तम होटल चरकरे बाजी गला आ काच भांगी गला आउ तम सांग माने कोड गले पारे अंकल से माने तो सब उड़ के पळेले आउ तुमे गलोनी काहे के पारे अंकल मु आपन घर क्षति पूर्ण करिया को चाहू छी तुम पाखरे कोन पैसा अछि मु क्षति पूर्ण करिवो ना पैसा तो नाही हेले मु काम करि परिबे सारा दिन मु तम होटल काम करि परिबे कोन तो को काम करबे अच्छा हो चलो ताहेले मु तुमको कहूची तुमको कोन काम करिया को पड़िबो तापरे पारा जे लुलु को काम बते देला आ एपडे टिकी चढ़े लुलु पई बहुत व्यस्त होतला हे प्रभु वर्षा त बहुत जोर होउची मो लुलु घर को केमती आसीबो जाउची मु आज जे मो पुओ को नै आसुची तापरे टिकी चढ़े छत्ता नेला आ लुलु को स्कूल आनिबा पई गला चढ़े आज तो लुलु स्कूल आसेनी किंतु हाँ से स्कूल रो छुट्टी पई एप्लीकेशन देछि सर आपण ये कोन कहउछन्ति मो पोते आज सकल स्कूल पे ही आसेछि तापर सुआ सर टिकी चढ़े को लुलु रो परलेखा एप्लीकेशन देखैले टिकी चढ़े आज खाली तुमो पुओ लुलु नुहे ता सहित जगू छोटू आ चंपा मध्ये एप्लीकेशन दे छुट्टी अछन्ति ए कथा सुनी टिकी चढ़े बहुत व्यस्त होई पड़िला तापर टिकी चढ़े जोर जोर उड़ी उड़ी सानुकाऊ घर को गला सानुकाऊ घर जगू थिला जगू पुओ लुलु कोन गला आ आज तमे माने स्कूल छुट्टी काई नै छ आलो चढ़े नाई तो मो पुओ स्कूल छुट्टी काई करिवो से तो एबे स्कूल आसे पहुंचिला तापर टिकी चढ़े रानुकाऊ को सब कथा कहिला मूर्ख धोखेबाज आज तो स्कूल छुट्टी काई करलु रह रह तो कथा परे बुझुची आगो चढ़े आंटी के कह लुलु कुआड़ गला कहिबु ना देखिबु नाई नाई मामा मु कहिबे मु कहछि कहछि मारनी तापरे जगु का सब कथा टिकी चढ़े आगरे कहिला टिकी चढ़े सेठो जोर जोर उड़ी पारार होटल को गला आपण एठी टिके अपेक्षा करंतु मु सांगे सांगे लुलु को डाकुची तापरे लुलु आसिला लुलु ता मा को सेठी देखि बहु जोर डरी गला लुलु तो पर मोर एमिति आशा नथिला तुमर सब आशा भरोसा भांगी देलु चढ़े भौणी हाँ लुलु भूल करिछि तमको से मिछ कहिछि आ स्कूल छुट्टी करिछि हेले तम पुओ बहुत बुद्धिमान आ बहुत साहसी मध्य से चाहिथिले अन्य छोट बखी मानंग परे एठो उड़ी जाइथांता हेले ना से सेमिति कलानी से सत कहिला लुलु हे नियो आज दिन सारा तम रोजगार पैसा नियो हेले अंकल मु त आज काम तो क्षति पूर्ण पई करथिले ना पुओ ई आज तम सचोट पणिया रे रोजगार करथिबा टंका नियो ए सब देखि टिकी चढ़ई निज पुओ उपरे भारी गर्व करूथला आउ सेता पुओ को क्षमा कर देला आ खुशी रे कुंडे पकेला रानु काऊ ता मा को देखा करिया पई अन्य जंगल को बाहर थेला आउ जग्गु काऊ ता मा सहित जीव बोली जिद्दी करी बसीथिला मामा मामा मु तमो संगे जेबी आगो तो तमे जो जाइथलो मते नै नथिलो मते जम्मा आइ को देखा करियो तमे नौ न जग्गु नै नै तू भारी दुष्ट होउछु तू सेठी जाई मते भारी हैरान करिबु चल मु तते चढ़ई आंटी घर छाड़ दे जेबी चढ़े भौणी मो पुओ को टिके तम पाखे रख मु आम घर को जाउछ त मा को टिके देखा करिया को ये जिद्दी करछ जीव बोली मु संध्या बेले फेरी आसीबी हां रानु भौणी छाड़ दे जाओ जगुलुलु दि जन सांग होई खेलिबे तमे अचिंता छाड़ दे जाओ टिकी चढ़े को कोन जणा थिला जगु काऊ एते दुष्ट बोली टिकी चढ़े न जानी रानु काऊ को कथा दे देला रानु काऊ जगु को छाड़ी ता बाप होर को बाहरी गला जगुर मामा जीवा क्षणी से सांगे सांगे ता दुष्टामी आरंभ कर देला आंटी चढ़े आंटी मते भारी शोष होलाणी पानी पीबे जगु हाउ तू एडी लुलु सहित खेलु था मु जाउची नईरो पानी नै आसे टिकी चढ़े ता माठिया नेला आ नदीरो पानी आनिया पे उड़ी गला लुलु तू जाने छु मते जम्मा भी शोष होइनी मु तो मामा को मिच्छा कथा कहिची चल आमे बाहर को जिबा आ बाहर को जाई खेलिबा कहला जगु तू एते मिच्छा कहिलु मो मामा खोंते मिच्छा कथा कहबा जमा भल कथा नुहे आउ मु तो सेने बाहर को जमा जिबिनी तू न जा हेले मु जाऊ छी जगु तू बाहर को न जिबा पइन तो मामा हमर तते छाड़ दे जाई छी
ତୁ କାଇଁ ଯାଉଛୁ? ମୁଁ ଯିବି ମାନେ ଯିବି। ଜଗୁ ଲୁଲୁ କଥା ନ ଶୁଣି ସେଠାରୁ ଚାଲିଗଲା। ଜଗୁ ଲୁଚି ଲୁଚି ଯାଇ ପାରାର ଦୋକାନରୁ ଗୋଟେ ଲଲିପପ୍ର ଡବା ଉଠେଇ ନେଇ ଉଡ଼ିଗଲା। ପାରା ବି ଜଗୁକୁ ଦେଖିଦେଲା, ଆଉ ପାରା ଜଗୁ ପଛେ ପଛେ ଗୋଟା ବାଡ଼ି ନେଇଗଲା ତାକୁ ବାଡ଼େଇବ ବୋଲି। ରହ ରହ ଏ ଦୁଷ୍ଟ କାଉ ଛୁଆ, ମୁଁ ତତେ ଏମିତିରେ ଛାଡ଼ିବିନି। ଜଗୁ ବି ବହୁତ ଜୋର ଉଡ଼ିଲା। ବହୁତ ଜୋର ଉଡ଼ି ଉଡ଼ି ଆସି ଗୋଟେ ଘଞ୍ଚ ଜଙ୍ଗଲର ଗଛ ପଛ ପଟେ ଲୁଚିଗଲା। ହଠାତ୍ ଜଗୁକୁ ଗଛରେ ଗୋଟେ କୋରଡ଼ ଥିବାର ନଜର ଆସିଲା। ମୁଁ ଯାଉଛି, ସେ ଗଛ କୋରଡ଼ରେ ଲୁଚିକି ଲଲିପପ୍ ଲୁଚି ଲୁଚି ମଜା କରି ଖାଇବି, କେହି ବି ଜାଣିପାରିବେନି। ଏମିତି ଭାବି ଜଗୁ ସେ ଗଛ କୋରଡ଼ ଭିତରକୁ ଚାଲିଗଲା। ଟିକି ଚଢ଼େଇବି ନଈରୁ ପାଣି ନେଇ ଫେରି ଆସିଲା। ଲୁଲୁ, ଜଗୁ କୁଆଡେ ଗଲା? ମାମା, ତମେ ଯେତେବେଳେ ପାଣି ପାଇଁ ଗଲ, ଜଗୁ ବାହାରକୁ ପଳେଇଗଲା। ତାକୁ କଣ ଶୋଷ ହଉଥିଲା? ସେ ତମକୁ ମିଛ କଥା କହୁଥିଲା। ହେ ପ୍ରଭୁ, ସେ ଛୁଆଟା ତ ଭାରି ଦୁଷ୍ଟ। ମୁଁ ତା ମାମାକୁ ଏଇନା କଣ ଜବାବ ଦେବି? ସିଏ ଯୋଉ କଳେଇ କାଉ ମୋ ଜୀବନ ଖାଇଦବ। ଲୁଲୁ, ତୁ ଏଇଠି ଘରେ ଥା, ମୁଁ ଯାଉଛି ଜଗୁକୁ ଖୋଜିକି ଆଣେ। ମା ଚଢ଼େଇ ଜଗୁକୁ ଖୋଜିବା ପାଇଁ ବାହାରକୁ ଗଲା। ଟିକି ଚଢ଼େଇ ଯାଇକି ମିଠୁ ଶୁଆକୁ ପଚାରିଲା। ନା ନା ଟିକି ଚଢ଼େଇ, ମୁଁ ସେ ଦୁଷ୍ଟ କାଉ ଛୁଆକୁ କୋଉଠି ବି ଦେଖିନି। ତାପରେ ଟିକି ଚଢ଼େଇ ପାରାକୁ ପଚାରିବାକୁ ତା ଦୋକାନକୁ ଗଲା। ଟିକି ଭଉଣୀ, ସେ ଦୁଷ୍ଟ କାଉ ଛୁଆ ମୋ ଲଲିପପ୍ର ପୁରା ଡବା ଉଠେଇ ନେଇ ଘଞ୍ଚ ଜଙ୍ଗଲକୁ ଚାଲିଗଲା। କଣ କହିଲା ପାରା ଭାଇ, ସେ ଘଞ୍ଚ ଜଙ୍ଗଲକୁ? ସେଠି ତ ଭାରି ବିପଦ ଅଛି। ଟିକି ଭଉଣୀ, ମୁଁ ସତ କଥା କହୁଛି, ସେ କାଉ ଛୁଆକୁ ତମେ ତମ ଘରେ ରଖି ଭାରି ଭୁଲ କଲ, ସେ ପ୍ରବଳ ଦୁଷ୍ଟ। ତାପରେ ଟିକି ଚଢ଼େଇ ଜଗୁ କାଉକୁ ଖୋଜିବାକୁ ସେ ଘଞ୍ଚ ଜଙ୍ଗଲକୁ ଗଲା। ସନ୍ଧ୍ୟା ବି ହେଇ ଆସିଲାଣି। ଜଗୁ ଯୋଉ ଗଛ କୋରଡ଼ରେ ଥିଲା, ସେ ଗଛ କୋରଡ଼ ଗୋଟେ ନାଗ ସାପର ଥିଲା। ନାଗ ସାପ ବି ସନ୍ଧ୍ୟା ହେବା ଜଗରୁ ବୁଲି ବାଲି ତା ଘରକୁ ଫେରି ଆସୁଥିଲା, ଆଉ ସେ ସେଠି ଜଗୁ କାଉକୁ ଦେଖିଦେଲା। କୌଣସି ଗୋଟେ ପକ୍ଷୀର ଗନ୍ଧ ଆସୁଛି, ଲାଗୁଛି ଆଜି ମତେ ମାଂସ ଖାଇବାକୁ ମିଳିବ। ଜଗୁ ତା ମୁହଁ ଆରପଟକୁ କରି ମଜାରେ ବସି ଲଲିପପ୍ ଖାଉଥିଲା। ଆରେ ବା, ଶିକାର ତ ନିଜେ ନିଜେ ଚାଲି ଚାଲି ମୋ ଘରକୁ ପଳେଇ ଆସିଛି, ଆଉ ମୁଁ ତାକୁ ଖୋଜିବି କଣ? ତାପରେ ସେ ନାଗସାପ ଜଗୁକୁ ଖାଇବା ପାଇଁ ଆଗକୁ ବଢିଲା। ଟିକି ଚଢ଼େଇବି ଜଗୁକୁ ଖୋଜି ଖୋଜି ଆସି ସେଇ ଜାଗାରେ ପହଞ୍ଚିଯାଇଥିଲା। ଜଗୁ, ଜଲ୍ଦି ପଳେଇଆ ପୁଅ, ଜଲ୍ଦି ବାହାରକୁ ପଳେଇଆ, ଦେଖେ ତୋ ପଛରେ ଗୋଟେ ବଡ ନାଗସାପ। ତାପରେ ଜଗୁ କାଉ ଡରି ଯାଇ ଜଲ୍ଦି ସେ କୋରଡ଼ ଭିତରେ ବାହାରକୁ ଚାଲି ଆସିଲା। ନାଗସାପର ଚୋଟ ବେକାରେ ଗଲା। ମୂର୍ଖ ଚଢ଼େଇ, ମୋ ମୁହଁରୁ ତୁ ଶିକାର ଛଡ଼େଇ ନେଇଛୁ। ଜଗୁ, ପୁଅ ଜଲ୍ଦି ଘରକୁ ପଳେଇ ଚାଲେ, ଯଦି ମୁଁ ଠିକ ଟାଇମରେ ଏଇନା ନ ଆସିଥାନ୍ତି ସେ ନାଗ ତତେ କଞ୍ଚା ଗିଳି ଦେଇଥାନ୍ତା। ଆଣ୍ଟି, ମୁଁ ତ ଜାଣିନଥିଲି ଏ କୋରଡ଼ଟା ସେ ନାଗରାଜର ବୋଲି। ତାପରେ ଟିକି ଚଢ଼େଇ ଜଗୁକୁ ନେଇ ଘରକୁ ଚାଲିଗଲା। ରାନୁ କାଉ ବି ତା ବାପ ଘରୁ ଫେରି ଆସିଯାଇଥିଲା। ଆସିଗଲା ଲୋ ମୋ ପୁଅ, ଚଢ଼େଇ ଆଣ୍ଟି ସହିତ ବୁଲି ବାଲି ଆସିଗଲା ମୋ ସିଂହ ଛୁଆ। ରାନୁ ଆଣ୍ଟି, ତମେ ଜାଣିଛ ଜଗୁ? ଲୁଲୁ ରାନୁ କାଉକୁ ସବୁ କଥା କହିବାକୁ ଯାଉଥିଲା, ହେଲେ ଟିକି ଚଢ଼େଇ ତାକୁ ଅଟକେଇ ଦେଲା। ରାନୁ ଭଉଣୀ, ନେଇଯାଉ ତମ ଦୁଷ୍ଟ ଛୁଆକୁ, ମୋ କାପାସିଟି ବାହାରେ, ଏମିତି ଦୁଷ୍ଟ ଛୁଆ ମୁଁ ସମ୍ଭାଳି ପାରିବିନି। ହେଲୋ ପୁଅ, ଜଗୁ ତୁ କଣ ଆଣ୍ଟି ସହିତ ଦୁଷ୍ଟାମି କିଛି କରିଛୁ? ମାମା, ନାଇଁ ତ କାଇଁ, ମୁଁ ତ କିଛି କରେନି। ଜଗୁ ପୁଅ, ତୁମର ଗୋଟେ କଥା ମନେ ରଖ, ଯେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ନିଜ ଭୁଲ ନିଜେ ସ୍ୱୀକାର ନ କରୁଛୁ ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତୁ କେବେ ବି ବଦଳିବୁନୁ। ଦେଖେ, ତୋ ମାମାକୁ ମୁଁ କିଛି ବି କହୁନି, ହେଲେ ନିଜକୁ ସୁଧାରିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କର, ନହେଲେ କିଏ କହିବ? ଏ ଦୁଷ୍ଟାମି ଦିନେ ତୋ ଜୀବନ ନେଇଯିବ। ତାପରେ ଜଗୁ କାଉ ତା ମାମା ରାନୁ କାଉକୁ ସବୁ କଥା ଜଣେଇଲା, ଆଉ ଆଗକୁ ଏମିତି କେବେ ବି ଭୁଲ କରିବନି ବୋଲି କଥା ଦେଲା।